कृष्णा, मैंने ही तुम्हें इस झमेले में घसीटा है, मुझे माफ कर दो, गलती मेरी ही थी। मैं जानता हूं कि माया ने तुम्हें बहुत बुरा भला कहा होगा। मुझे दुख इस बात का नहीं है कि माया ने मुझसे कुछ कह दिया, मुझे तो दुख इस बात का है कि सब कुछ पाते पाते मैंने बहुत अच्छा दोस्त खो दिया। और मैंने अपनी मोहब्बत, She will never forgive me now, Krishna. मैंने उसे खो दिया है, उसे खो दिया। I deserve it. लेकिन मुझे ये पता नहीं था कि मेरे किए की मुझे इतनी बड़ी सजा मिलेगी कि सारी उम्र मुझे इसका पछतावा रहेगा। I hate myself for losing. I hate myself. Vishal, Vishal, मैं तुम्हें माया को खोने नहीं दूंगी। अब ये मुमकिन नहीं है कृष्णा। मुमकिन है विशाल, से कह दो कि ये सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। मैंने तुम्हारे साथ जबरदस्ती की और फिर तुम्हें। कैसी बातें कर रहे हो त्रिशा? तुम जानती हो कि ये मेरी गलती है। अगर मैंने शराब नहीं पी होती तो ये सब कुछ नहीं हुआ होता। समझने की कोशिश करो विशाल, वैसे भी मैं तो बस कुछ दिनों की मेहमान हूं। कृष्णा, ये तुम ज्यादा से ज्यादा क्या हो जाएगा मुझे? माया मुझसे नफरत करने लगेगी, यही ना? लेकिन आगे तुम दोनों को अपनी जिंदगी गुजारनी है, तुम दोनों को अपनी जिंदगी संवारनी है विशाल। इतने से झूठ से तुम दोनों की जिंदगी खुशगवार हो जाती है तो फिर मेरा मकसद तो पूरा हो ही गया। तुम तो जानते हो कि मैंने तुमसे शादी क्यों की विशा। मरने से पहले मैं तुम दोनों को खुश देखना चाहती हूं विशाल। अगर तुमने ये झूठ नहीं बोला तो माया तो तुमसे जिंदगी भर नफरत करती रहेगी और इससे ना तो तुम खुश रहोगे ना ही मेरी आत्मा को शांति मिलेगी। विशाल प्लीज, मेरी आखिरी ख्वाहिश को पूरी कर दो। माया से कह दो कि सब कुछ मेरी वजह से हुआ है। And believe me विशाल, फिर सब कुछ ठीक हो जाएगा। तुम इतनी अच्छी क्यों हो त्रिशना? क्योंकि उसने मुझे एक अच्छी जिंदगी नहीं दी।